हेलो एवरीवन, सो हेयर आई एम विद अ न्यू चैप्टर फॉर क्लास 9th फ्रॉम द सेम बुक एनसीईआरटी एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज टिश्यू. दिस इज द चैप्टर नंबर 7 इन द वीडियो सीरीज एंड दिस इज चैप्टर नंबर 6 फ्रॉम द एनसीईआरटी बुक. वी हैव ऑलरेडी स्टडीड अबाउट द सेल. वी हैव ऑलरेडी टेकन द चैप्टर नेम्ड एज फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, दैट इज सेल. And we know that many cells join to form the tissue, and then tissue join to form organ, and then organ form to join or join to form organ system. So we have already completed the structure, function, and various cell organelles under the topic the fundamental unit of life. So now it's time to study about tissues. So likewise, the cell were of two type, plant cell and animal cell. In the same manner, tissues are of two types, plant tissue and animal tissue. In the whole chapter, we will be studying about a very detailed classification of complete these two tissues. First of all, if I talk about the plant tissue can be categorized into two. One is meristematic tissue and another is permanent tissue. Meristematic tissue mein there is further three categories, that are apical meristematic tissue, intercalary meristematic tissue and lateral meristematic tissue. And in case of permanent tissue, we have further two types, simple permanent tissue and complex permanent tissue. Simple permanent tissue ko hum fir se teen categories mein divide kar sakte hain. One is parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Whereas the complex permanent tissue can be divided into two, that is xylem and phylum. After this, we have to study about the animal tissue, and it consists of four type of tissues, that is one is epithelial tissue, then connective tissue, then muscular tissue and then nervous tissue. In this whole chapter, we'll be studying about main characteristic point of all these categories. So let's get into the detail of the chapter. After seeing the classification, now the question arises कि क्या plants और animals tissue same होते हैं या वो different होते हैं? क्या plants और animals के जो tissue हैं उनमें कुछ common similarities होती हैं या नहीं होती? The answer to the question is that they are different. Plants और animals tissue जो हैं वो totally different होते हैं. अब क्यों different होते हैं? उसका रीजन है प्लांट्स और एनिमल्स की वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स. अगर मैं प्लांट्स की बात करती हूँ तो प्लांट्स जो हैं वो स्टेशनरी होते हैं, वो एक ही जगह पर रुके रहते हैं, दे डोंट मूव. इसीलिए प्लांट्स जो हैं उनके पास कुछ टिश्यूज ऐसे होते हैं जो डेड सेल्स के बने हुए होते हैं, विच प्रोवाइड देम मैकेनिकल स्ट्रेंथ. क्योंकि प्लांट्स को मैकेनिकल स्ट्रेंथ की ज़्यादा नीड होती है, बिकॉज दे हैव टू विथस्टैंड द वेरियस हार्श वेदर कंडीशन एंड हार्श सिचुएशंस, बिकॉज दे कैन नॉट मूव टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम वेरियस डेंजर्स. इसीलिए जो प्लांट्स टिश्यू हैं, जो मोस्ट ऑफ द प्लांट्स टिश्यू हैं, वो डेड सेल्स से मिलकर बने हुए होते हैं, क्योंकि उन्हें मैकेनिकल स्ट्रेंथ चाहिए होती है जो कि डेड सेल्स ही प्रोवाइड कर सकते हैं. बट इफ आई टॉक अबाउट द एनिमल्स, एनिमल्स कैन मूव एंड दे कैन इवन कंज्यूम मोर एनर्जी एज कंपेयर टू द प्लांट्स. क्योंकि एनिमल जो हैं वो प्रॉपरली मूव करते हैं फूड के लिए, शेल्टर के लिए और अपनी बाकी सभी नीड्स को पूरा करने के लिए. इसीलिए जो एनिमल्स हैं दे कंज्यूम मोर एनर्जी एज कंपेयर टू द प्लांट्स. इसीलिए उनके जो टिश्यूज हैं वो लिविंग सेल्स से ज्यादा बने हुए होते हैं. इसके अलावा एनिमल्स के केस में जो सेल हैं या फिर जो ऑर्गन हैं उनकी जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो ज्यादा कॉम्प्लेक्स होती हैं. एनिमल्स हैव मोर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल्स, टिश्यूज एंड ऑर्गन्स विद इन देम, बिकॉज दे can locomote. They have totally separate needs and requirement from what the plants do require. So basic plant or animal ka jo behavioral difference hai, उसकी वजह से ये डिफरेंस लाई करता है कि प्लांट्स और एनिमल्स के जो टिश्यूज होते हैं वो भी सेम नहीं होते, वो भी डिफरेंट होते हैं. बिकॉज द टिश्यूज ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स हैव टू फुलफिल द डिमांड्स दैट आर like taken forward by plants and animals behavior.
So let's getting into the details of the chapter. We are starting with the very first topic, that is the plant tissue. Plant tissue में first of all we'll be talking about the meristematic tissue. एक्चुअल में एक सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्ट प्लांट्स के बारे में क्या है कि प्लांट्स की जो ग्रोथ होती है, प्लांट हर एरिया से ग्रो नहीं करता. प्लांट के कुछ स्पेसिफिक रीजन्स होते हैं, कुछ स्पेसिफिक एरियाज होते हैं जहाँ से प्लांट ग्रो करता है. द ग्रोथ ऑफ द प्लांट अकर इन ओनली सम स्पेसिफिक रीजन्स एंड दीज रीजन्स हैव दीज डिवाइडिंग टिश्यूज, दे आर कॉल्ड मेरिस्टमैटिक टिश्यूज. एक्चुअल में जो मेरिस्टमैटिक टिश्यूज हैं वो प्लांट में प्रेजेंट वो टिश्यूज हैं जो प्लांट की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं और कहीं ना कहीं वो प्लांट के साइज को, प्लांट की लेंथ को इनक्रीज करते हैं. तो मेरिस्टमैटिक टिश्यूज आर प्रेजेंट ओनली दोज स्पेसिफिक रीजन्स फ्रॉम वेयर द प्लांट ग्रोज एंड हेंस मेरिस्टमैटिक टिश्यूज आर डिवाइडिंग टिश्यूज बिकॉज दे डिवाइड रैपिडली टू ग्रो द प्लांट. एंड द मेरिस्टमैटिक टिश्यूज आर ऑफ टू टाइप्स एज आई हैव शोन इन द टेबल बिफोर. नंबर वन मेरिस्टमैटिक टिश्यू इज द एपिकल एंड इट इज नोन एज एपिकल मेरिस्टम. Second one is a lateral meristem and third one is intercalary meristem. अगर मैं apical meristem की बात करूं तो ये वो meristematic tissue है जो plant की stems और roots की tips पे present होता है. It is present at the growing tips of stems and roots and it increases the length of the plant. जो एपिकल मेरिस्टमेटिक टिश्यू है वो प्लांट की रूट्स और स्टेम्स की टिप्स पे प्रेजेंट होता है और वहाँ पर ये डिवाइड कर करके रूट्स को ग्रो करने में हेल्प करता है और स्टेम की लेंथ को बढ़ाने में हेल्प करता है. यानी ओवरऑल वी कैन से कि एपिकल मेरिस्टमेटिक टिश्यू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंक्रीमेंट इन द लेंथ ऑफ प्लांट. बट इफ़ यू टॉक अबाउट द लेटरल मेरिस्टमैटिक टिश्यू देन दे आर प्रेजेंट इन द रेडियल पोर्शन ऑफ द स्टेम एंड द रूट एंड दे इंक्रीज द गर्थ ऑफ द प्लांट. वी कैन से द विड्थ ऑफ द प्लांट गेट इंक्रीजेज. जो प्लांट की विड्थ इंक्रीज होती है वो एक्चुअल में इस लेटरल मेरिस्टमैटिक टिश्यू की वजह से ही इंक्रीज होती है और लेटरल मेरिस्टमैटिक टिश्यू जो है वो स्टेम और रूट दोनों की रेडियल पोर्शन में प्रेजेंट होता है क्योंकि वो उनकी विड्थ बढ़ाने में हेल्प करता है. यानी स्टेम और रूट की जो लेंथ है वो एपिकल मेरिस्टम बढ़ाएगा और जो उनकी ब्रेथ है वो लेटरल मेरिस्टम बढ़ाएगा. लेकिन हमारे पास जो इंटरकैलरी मेरिस्टम है, अगर मैं उसकी बात करूं तो इंटरकैलरी मेरिस्टमैटिक टिश्यू इज प्रेजेंट बिटवीन द नोड्स ऑफ द प्लांट. वो प्लांट की नोड्स के बीच में प्रेजेंट होता है एंड इट इंक्रीजेस द लेंथ ऑफ इंटरनोड. वो दो नोड्स के बीच के स्पेस को इंक्रीज करता है. सो दीज आर द पोजिशंस ऑफ थ्री मेरिस्टमैटिक टिश्यू एंड देयर मेन फंक्शंस. लेट अस लुक एट द डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ मेरिस्टमैटिक टिश्यूज. दिस पिक्चर इज रिप्रेजेंटिंग द लोकेशन ऑफ द all the three meristematic tissues that are found in the plants. For example, you can see first the apical meristem. Apical meristem is present at the tip of the stem. That means apical meristematic tissue यहाँ बिल्कुल tip पे present है और यहीं ये grow कर करके, divide कर करके इस तरीके से plant की length को increase करेगा. अगर मैं lateral meristem की बात करूँ तो ये present है यहाँ पर. यानी ये जो प्लांट है इसकी गर्थ में प्रेजेंट है एंड ये डिवाइड कर करके इस तरीके से प्लांट की विड्थ को, प्लांट की गर्थ को इंक्रीज करेगा. दैट मींस एपिकल मेरिस्टम इंक्रीजेस द लेंथ ऑफ द प्लांट एंड लेटरल मेरिस्टम इट इंक्रीजेस द गर्थ ऑफ द प्लांट. एंड इंटरकैलरी मेरिस्टम दे आर प्रेजेंट इन बिटवीन द टू नोड्स. जहाँ पर टू नोड्स प्रेजेंट होती है या फिर यू कैन से बड्स प्रेजेंट होती हैं, उनके बीच में प्रेजेंट होते हैं इंटरकैलरी मेरिस्टम और वो इस तरीके से इंक्रीज करके दो नोड्स के बीच के लेंथ को इंक्रीज करते हैं. सो दीज आर द पोजिशंस, लोकेशंस ऑफ द थ्री मेरिस्टमैटिक टिश्यू दैट आर प्रेजेंट इन द प्लांट बॉडी. देयर लोकेशन एज वेल एज देयर फंक्शन, दे बोथ थिंग्स आर वेरी मच इंपॉर्टेंट फ्रॉम इवन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो.
We have seen the proper function location of meristematic tissue, and to shorten it up, meristematic tissues वो tissues थे जो growing tissues हैं plants के, जो plant की growth में help करते हैं. But after some time, when old meristematic cells lose the capacity to divide, they get transformed into permanent tissues. जब meristematic tissues के जो सेल्स हैं उनकी डिवाइड करने की कैपेसिटी लूज आउट हो जाती है और वो और ज़्यादा डिवाइड करके सेल को ग्रोथ प्लांट को ग्रोथ प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं, तो दे लूज देयर कैपेसिटी टू डिवाइड एंड दे गेट ट्रांसफॉर्म इनटू द परमानेंट टिश्यूज. द वेरी नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ द प्लांट टिश्यू इज द परमानेंट टिश्यू आफ्टर मेरिस्टमेटिक टिश्यू. एंड परमानेंट टिशू एक्चुअली दे आर द मॉडिफाइड वर्जन्स ऑफ मेरिस्टमेटिक टिश्यूज ओनली. व्हेन द ओल्ड मेरिस्टमेटिक सेल्स लूज द कैपेसिटी टू डिवाइड, दे गेट ट्रांसफॉर्म इनटू द परमानेंट टिश्यूज. एंड द प्रोसेस ऑफ टेकिंग परमानेंट शेप, साइज एंड फंक्शन इज कॉल्ड डिफरेंसिएशन. एंड जब कोई मेरिस्टमेटिक टिश्यू एक परमानेंट शेप ले लेता है, एक परमानेंट साइज ले लेता है और एक परमानेंट फंक्शन डिसाइड हो जाता है उसका, तो हम इस प्रोसेस को कहते हैं डिफरेंसिएशन. दैट मींस मेरिस्टमैटिक टिश्यू हैज़ गॉन अंडर द प्रोसेस ऑफ डिफरेंसिएशन टू मेक प्लांट परमानेंट टिश्यू. एंड व्हाट इज़ द स्पेशलिटी अबाउट द परमानेंट टिश्यू सेल्स? दीज सेल्स हैव लॉस्ट द कैपेसिटी टू डिवाइड, बट दे प्रोवाइड फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ एंड इलास्टिसिटी. तो यानी कि जब मेरिस्टमैटिक टिश्यूज़ ने अपनी डिवाइडिंग एबिलिटी को खो दिया और अब वो प्लांट की ग्रोथ में हेल्प नहीं कर सकते हैं, तो वो परमानेंट टिश्यू का शेप ले लेंगे, वो परमानेंट टिश्यू में मॉडिफाई हो जाएंगे. एंड अब वो एज अ परमानेंट टिश्यू क्या करेंगे, प्लांट को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कराएंगे, स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराएंगे और इलास्टिसिटी प्रोवाइड कराएंगे. नाउ द परमानेंट टिश्यूज आर ऑल्सो ऑफ टू टाइप्स, सिंपल परमानेंट टिश्यू एंड कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू. सो द वेरी फर्स्ट वी हैव टू स्टडी अबाउट द सिंपल परमानेंट टिश्यू. एंड ऑन द बेसिस ऑफ डिफरेंट फंक्शंस दे आर ऑफ थ्री टाइप्स. वन इज पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा and last one is sclerenchyma. So let's study about the parenchyma. These are some important characteristics of the parenchyma, simple permanent tissue. Parenchyma cells, they are tissues, parenchyma tissues, they are made up of living cells. पैरेन्काइमा टिश्यू के जो सेल्स होते हैं वो लिविंग सेल्स होते हैं. हमने डिस्कस किया था स्टार्टिंग में कि जो प्लांट्स टिश्यूज़ होते हैं उसमें कुछ सेल्स लिविंग होते हैं, कुछ सेल्स डेड होते हैं. तो जब मैं पैरेन्काइमा टिश्यू की बात कर रही हूँ तो उसके सभी सेल्स लिविंग होते हैं. एंड इस टिश्यू के सारे सेल्स जो हैं वो लूजली पैक्ड होते हैं. एज वी नो कि टिश्यू इज़ मेड अप ऑफ क्लबिंग द ऑल द सेल्स, तो पैरेन्काइमा टिश्यू बनाने के लिए जो लिविंग सेल्स जॉइन होते हैं आपस में वो काफ़ी लूजली पैक्ड होते हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा इंटरसेल्युलर स्पेसेस प्रेजेंट होते हैं. इसके अलावा पैरेन्काइमा टिश्यू जो है वो प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड करता है और साथ में फूड भी स्टोर करता है. एंड जो पैरेन्काइमा है, बहुत सारे केसेस में पैरेन्काइमा टिश्यू के अंदर क्लोरोफिल, दैट इज़ द ग्रीन कलर्ड पिगमेंट रिक्वायर्ड फॉर फोटोसिंथेसिस, वो स्टोर होता है. और ऐसे सिचुएशंस में हम पैरेन्काइमा को क्लोरेनकाइमा कह देते हैं एंड इट हेल्प्स इन फोटोसिंथेसिस. सो दीज आर द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पैरेन्काइमा टिश्यू. नाउ कम टू द कॉलेनकाइमा टिश्यू. कॉलेनकाइमा टिश्यू के जो सेल्स होते हैं, अगेन दे आर द लिविंग सेल्स. कॉलेनकाइमा टिश्यू इज ऑल्सो मेड अप ऑफ लिविंग सेल्स, मेड अप ऑफ इलोंगेटेड लिविंग सेल्स, यानी काफ़ी इलोंगेटेड, काफ़ी लेंथ वाइज काफ़ी लंबे सेल्स से बना हुआ होता है कॉलेनकाइमा टिश्यू. बट द इंटरसेल्युलर स्पेसेस आर स्मॉल, दैट मीन्स जितना लूजली पैरेन्काइमा टिश्यू के सेल्स पैक्ड थे उससे थोड़ा सा लेस लूजली पैक्ड होते हैं कॉलेनकाइमा टिश्यू के सेल्स. इसके अलावा जो कॉलेनकाइमा सेल्स की, अब हम प्लांट टिश्यूज पढ़ रहे हैं, तो प्लांट टिश्यूज के जितने भी सेल होंगे उन सब में सेल वॉल तो होगी, बिकॉज इन सेल चैप्टर वी हैव ऑलरेडी स्टडीड दैट एनिमल सेल हैव ओनली प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड प्लांट सेल हैज सेल वॉल एज वेल एज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सो इन दिस केस कॉलेनकाइमा द सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज एंड अ स्पेशल केमिकल नोन एज पेक्टिन. आफ्टर दैट
जो कोलेनकाइमा टिश्यूज हैं दे आर प्रेजेंट इन द स्टेम्स एंड लीव्स टू प्रोवाइड मैकेनिकल सपोर्ट एंड फ्लेक्सिबिलिटी। जो कोलेनकाइमा टिश्यूज हैं वो स्टेम्स और लीव्स में प्रेजेंट होते हैं ताकि वो प्रॉपरली मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करा सके और फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करा सके प्लांट को। आफ्टर दिस द थर्ड टाइप वी हैव स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा इज द ओनली सिंपल परमानेंट टिश्यू दैट इज मेड अप ऑफ वेरी लॉन्ग एंड डेड सेल्स, बिकॉज पैरेनकाइमा एंड कोलेनकाइमा बोथ ऑफ देम वर मेड अप ऑफ लिविंग सेल्स, बट स्क्लेरेनकाइमा इज मेड अप ऑफ डेड सेल्स। एंड स्क्लेरेनकाइमा जो सेल है उसके सेल वॉल पर लिग्निन केमिकल के डिपॉजिट्स होते हैं। सेल्स हैव डिपॉजिट्स ऑफ लिग्निन इन देयर सेल वॉल। लिग्निन अगेन इट इज़ अ केमिकल। इसके अलावा स्क्लेरेनकाइमा सेल्स आर वेरी टाइटली पैक्ड, दे हैव नो इंटरसेल्युलर स्पेसेस इन बिटवीन देम। एंड स्क्लेरेनकाइमा प्रोवाइड द स्ट्रेंथ टू द प्लांट। डेफिनेटली इट इज मेड अप ऑफ डेड सेल्स, हैंस इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द वेरी गुड स्ट्रेंथ ऑफ द प्लांट। इट प्रोवाइड स्ट्रेंथ टू द प्लांट। एंड स्क्लेरेनकाइमा टिश्यूज दे आर प्रेजेंट इन द कवरिंग ऑफ सीड्स एंड नट्स एंड इन द वेन्स ऑफ द लीव्स। जो फ्रूट्स होते हैं फॉर एग्जाम्पल कोकोनट, इनकी जो ऊपर की बहुत ज़्यादा हार्ड कवरिंग होती है, या जो नट्स होते हैं उनकी जो हार्ड कवरिंग होती है, दैट ऑल हार्ड कवरिंग इज मेड अप ऑफ स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू ओनली बिकॉज दे प्रोवाइड द स्ट्रेंथ टू द नट्स एंड सीड्स। एंड स्क्लेरेनकाइमा इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द वेन्स ऑफ लीव्स। सो दिस वॉज ऑल अबाउट the very brief introduction about permanent tissue, and after that we have completed the very first classification of permanent tissue, that is simple permanent tissue. We have studied the three types of simple permanent tissues. After this there are two more terms, that is known as epidermis and cork. Let's study what they are. Epidermis actually it is the outer surface layer present in plants. Plants के ऊपर उनके हर part के surface के ऊपर एक सबसे outer most layer होती है जिसे हम कहते हैं epidermis. And ये जो layer होती है actually it gives the protection to the plants against the loss of water, against the mechanical injury and against the attack of microorganisms. एक्चुअली दिस एपिडर्मल लेयर, ये जो एपिडर्मल लेयर है, ये जो टिश्यू है एपिडर्मल, जो प्लांट्स के सबसे आउटर सरफेस पर एक कवरिंग की तरह प्रेजेंट होता है, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है प्लांट्स को अगेंस्ट लॉस ऑफ वाटर, ताकि ज़्यादा वाटर लॉस आउट ना हो, कोई मैकेनिकल इंजरी ना हो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैक ना करें. सो दैट्स वाई एपिडर्मल टिश्यू हैज़ अ प्रोटेक्टिव रोल इन प्लांट्स. Epidermal tissue make continuous sheets without intercellular spaces. Epidermal tissue के जो cells होते हैं उन cells के बीच में कोई भी intercellular spaces present नहीं होते. They form a continuous sheet over the plants. And हमें पता है जो leaves हैं उनकी lower side पर कुछ small openings present होती हैं gaseous exchange के लिए, जिनको हम stomata कहते हैं. ये जो stomata है actual में ये epidermal tissue में ही present होते हैं, यानी एपिडर्मल टिश्यू की लेयर में ही ये कुछ टाइनी स्मॉल होल्स जो हैं ये प्रेजेंट होते हैं, जो गैसेस एक्सचेंज के लिए यूज किए जाते हैं, जिन्हें हम स्टोमेटा कहते हैं. एपिडर्मिस जो लेयर है वो प्रेजेंट होती है प्रॉपर न्यू फ्रेश प्लांट पार्ट्स में, लेकिन कुछ टाइम के बाद जब रूट्स या स्टेम्स ओल्डर हो जाती हैं तो ये जो एपिडर्मल टिश्यू है इसको रिप्लेस कर देता है एक न्यू प्रोटेक्टिव सेल जिस लेयर, एक न्यू प्रोटेक्टिव टिश्यू जिसको हम कहते हैं कॉर्क. इट इज़ द आउटर प्रोटेक्टिव टिश्यू दैट रिप्लेसेस एपिडर्मिस इन ओल्ड रूट्स एंड ओल्ड स्टेम्स. तो जब स्टेम्स और रूट्स ओल्ड हो जाती हैं तो उनमें से एपिडर्मल लेयर जो है वो हट जाती है, उसके बदले में कॉर्क जो है एक नया प्रोटेक्टिव टिश्यू उनके ऊपर आ जाता है. और ये जो कॉर्क का टिश्यू है इट इज़ मेड अप ऑफ डेड सेल्स. एंड इस टिश्यू की जो सेल्स की सेल वॉल्स हैं वो सुब्रिन केमिकल की वजह से थिकन अप हो चुकी होती हैं, जिसकी वजह से ना तो वाटर और ना ही गैसियस मॉलिक्यूल्स किसी की भी एंट्री या एग्जिट अलाउ नहीं होती थ्रू द सेल. सो दिस इज द मेजर रोल ऑफ एपिडर्मल टिश्यू एंड कॉर्क टिश्यू.
actually they serve the same role, but epidermis is present in the new living fresh parts and cork replaces the epidermal tissue in the old stems and roots. So this was all about epidermis and cork. Now finally come to the next classification of the permanent tissue, that is the complex permanent tissue. Actual mein jo complex permanent tissues hain, they are the conducting tissues. कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज के केस में जो टिश्यूज आते हैं वो कंडक्टिंग टिश्यूज होते हैं, दैट मीन्स दे कंडक्ट समथिंग विद इन द प्लांट. तो उसमें दो एग्जाम्पल्स हैं, वन इज जाइलम एंड अनदर इज फाइलम. ये चीज आप ऑलरेडी अपनी प्रीवियस क्लासेस में थोड़े सा पढ़ चुके हैं. एक्चुअल में अगर मैं जाइलम कंडक्टिंग टिश्यू की बात करूं तो इट इज द टिश्यू विच ट्रांसपोर्ट्स वाटर एंड मिनरल्स इन केस ऑफ प्लांट्स. एंड जाइलम टिश्यू इज मेड अप ऑफ फोर कॉम्पोनेंट्स. नंबर वन, इट हैज ट्रेकीड्स. नंबर टू, इट हैज वेसल्स. नंबर थ्री, इट हैज फाइबर्स. नंबर फोर, इट हैज जाइलम पेरेन्काइमा. After that, the very important thing is that the water and mineral flow via xylem is only unidirectional. Unidirectional का मतलब है कि जो xylem है वो सिर्फ और सिर्फ एक single direction में ही water और minerals का conduction करता है. वो सिर्फ roots से upward direction में plants के बाकी सभी parts में water और minerals deliver करता है. लेकिन मैं अगर फाइलम कंडक्टिंग टिश्यू की बात करूं तो इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड मटेरियल फ्रॉम द लीव्स टू द वेरियस पार्ट्स ऑफ द प्लांट. एंड फाइलम, इट हैज मेन फाइव कॉम्पोनेंट्स. वन इज सीव ट्यूब्स, अनदर इज सीव सेल्स, कंपेनियन सेल्स, फाइलम पेरेन्काइमा एंड फाइलम फाइबर्स. एंड द फ्लो ऑफ फूड कॉम्पोनेंट वाया फाइलम कंडक्टिंग टिश्यू इज बाई डायरेक्शनल. दैट मीन्स जो फाइलम है वो लीव्स से अपवर्ड डायरेक्शन में भी फूड कॉम्पोनेंट को ट्रेवल करा के लेके जाता है और लोअर डायरेक्शन में भी. नाउ लुक एट द डिफरेंस बिटवीन द जाइलम एंड फाइलम कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू. आई वॉन्ट टू शो सम पिक्चर्स टू यू, यू कैन सी ओवर हेयर. हमने जो सिंपल परमानेंट टिश्यू पढ़े उसमें यू कैन सी ये जो फर्स्ट वाला डायग्राम है, इट इज़ रिप्रेजेंटिंग द पेरेन्काइमा सिंपल परमानेंट टिश्यू. आप इसमें देख सकते हो मोस्टली इट इज़ ऑफ ग्रीन कलर ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोप्लास्ट. एंड इनके बीच में जो इंटरसेल्युलर स्पेसेस होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, दे आर क्वाइटली विजिबल. क्योंकि हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि जो पेरेन्काइमा टिश्यू है उसके जो सेल्स हैं वो सबसे ज़्यादा लूजली पैक्ड होते हैं. The second one is the structure of the collenchyma tissue. You can see in this, in collenchyma tissue, the cell wall, ये जो इनकी cell wall है, इनके ऊपर आपको ये कुछ thickenings दिखाई दे रही हैं. यानी जो cell wall है, वो कहीं कहीं से बहुत ज़्यादा thick हो गई है, बहुत ज़्यादा broad हो गई है, because there is a deposition of pectin chemical in the case of collenchyma. This we have already studied in the characteristics of collenchyma. And this third part, this is the part of sclerenchyma, which is made up of dead cells. And you can see कि इसके जो cell walls हैं वो कितने ज़्यादा broad हैं, कितने ज़्यादा thick हैं. क्योंकि हमें पता है sclerenchyma की जो cell walls होती हैं वो lignin chemical से binded होती हैं. उनमें lignin chemical जो है वो deposited होता है, जिसकी वजह से उनकी cell walls बहुत ज़्यादा broad होती हैं. So these are the parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. सिंपल परमानेंट टिश्यू. आफ्टर दिस यू कैन सी दिस ऑल्सो. दिस टिश्यू इज द एपिडर्मल टिश्यू. जो अभी हमने एपिडर्मल टिश्यू और कॉर्क टिश्यू की बात की थी, दिस एपिडर्मल टिश्यू इज प्रेजेंट ऑन द वेरी अपर सरफेस ऑफ द प्लांट पार्ट्स. एंड आपको इस एपिडर्मल टिश्यू में ये जो छोटे छोटे ग्रीन कलर के पार्ट्स दिखाई दे रहे हैं, दे आर द स्टोमेटा. क्योंकि हमने अभी डिस्कस किया था कि जो एपिडर्मल टिश्यू है, जो लीव्स होती हैं उनके केस में, उनके लोअर सेक्शन में जो एपिडर्मल टिश्यू होता है उसी में छोटी छोटी ओपनिंग्स होती हैं जो कि स्टोमेटा फॉर्म करती हैं. एंड आफ्टर द एपिडर्मल टिश्यू लेट्स लुक एट द कॉर्क टिश्यू. यू कैन लुक ओवर हेयर.
सपोज ये जो पोर्शन है ये किसी ओल्ड रूट या ओल्ड स्टेम का है, तो आप ये जो इसका अपर वाला लेयर देख रहे हैं एक्चुअल में रप्चर्ड एपिडर्मिस है, यानी इनके ऊपर जो एपिडर्मल टिश्यू था वो खराब हो गया है, डैमेज हो गया है, रप्चर हो गया है, एंड नीचे कॉर्क सेल्स जो हैं, जो कॉर्क टिश्यू है वो ग्रो अप हो गया है और अब ओल्ड रूट्स में और ओल्ड स्टेम्स में कॉर्क टिश्यू जो है वो प्रोटेक्ट कर रहा है रूट्स को और स्टेम्स को. So this is all about the protective tissues and parenchyma, colenchyma and sclerenchyma. And now you can see the various structures related to the xylem and phylum tissues also. This is the structure for tracheids and vessels. They both of them serve as the conducting channels in case of xylem. And this is the structure of xylem parenchyma. And this is the complete combined structure of the phylum. It is a combined structure, it consisting of sieve plate, sieve tubes, phylum, parenchyma and companion cells. So here we come to the end of the simple complex tissue, and simple and complex both permanent tissues and meristematic tissues as well. So I want to show a little bit like small differences between the meristematic and permanent tissue. Please look at the table. So let's look at the difference between the meristematic tissues and permanent tissue, the main two parts of plant tissues. अगर हम nature की बात करें तो जो meristematic tissue हैं वो small होते हैं और undifferentiated होते हैं. हम differentiation का definition already पढ़ चुके हैं. Meristematic tissues वही tissues होते हैं जिनका differentiation नहीं हुआ होता, उन्होंने एक fixed shape, fixed size और fixed function नहीं adopt किया होता. जबकि जो परमानेंट टिश्यूज होते हैं दे आर लार्ज इन साइज बिकॉज दे हैव ग्रोन फुली एंड दे आर डिफरेंशिएटेड विद डिफरेंट शेप्स. मेरिस्टमैटिक टिश्यूज की अगर मैं बात करूं तो जो मेरिस्टमैटिक टिश्यूज हैं उनमें रेगुलर डिवीजन्स होती हैं बिकॉज दे आर डिवाइडिंग टिश्यूज, दे कैन डिवाइड कॉन्टिन्यूसली एंड कैन मेक द प्लांट ग्रो. बट परमानेंट टिश्यू की अगर हम बात करें तो दे जनरली डू नॉट डिवाइड, क्योंकि जब मेरिस्टमैटिक टिश्यू अपना डिवाइडिंग कैपेसिटी लूज आउट कर देता है तभी वो परमानेंट टिश्यू में कन्वर्ट होता है. इसके अलावा जो मेरिस्टमैटिक टिश्यू होते हैं दे आर द सिंपल टिश्यूज, जबकि परमानेंट टिश्यू सिंपल भी हो सकते हैं और कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं. अगर मैं मेरिस्टमैटिक टिश्यू की बात करूँ तो उनके सेल्स हमेशा लिविंग होते हैं, लेकिन परमानेंट टिश्यू में, अगर मैं परमानेंट टिश्यू में बात करूं तो वो लिविंग भी हो सकते हैं और डेड भी हो सकते हैं, बिकॉज हमने देखा है परमानेंट टिश्यू में जो सिंपल परमानेंट टिश्यू था उसमें जो स्क्लेरेनकाइमा है इट इज़ मेड अप ऑफ डेड सेल्स आल्सो. इसके अलावा मेरिस्टमैटिक टिश्यू का जो मेन फंक्शन होता है इट टेक्स पार्ट इन ग्रोथ, इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द ग्रोथ ऑफ द प्लांट्स, वेदर इट इज़ द ग्रोथ ऑफ लेंथ, वेदर इट इज़ द ग्रोथ ऑफ गर्थ ऑफ द ट्री और वेदर इट इज़ द ग्रोथ ऑफ इंटरनोड्स. It is responsible for the overall growth of the plant. Whereas in case of permanent tissue, the functions are very much different. They provide protection also, support also. They conduct water and food also. They are also help in photo. They also help in photosynthesis and also in the storage of food. So these are the main difference points between the meristematic tissues and the permanent tissues. In the next video, we will be talking about the animal tissues. With this, we have completed all the plant tissues in this video.